बहुत दुख की घड़ी है। कयामत आ गई है उन घरों पे जिनके बच्चे आज पानी में डूब गए। एक माँ 2 बच्चों को लेकर डूब गई। ये पुल इसका काम उमर साहब के वक्त में शुरू किया गया था कि ऐसा कभी नहीं होगा, मगर वो पुल आज तक तामीर नहीं हुआ सका। और हुकूमत ऐसी है, नाकाम हुकूमत है। 1000 करोड़ इन्होंने दिल्ली को वापस भेज दिया मार्च के आखिर में। क्या वो इस पुल के तामीर के लिए नहीं लग सकता था? यहाँ की ड्रेनेज के लिए नहीं लग सकता था? इनसे सवाल पूछिए, क्या वजह है ये जो ढंडोरा पीट रहे हैं दुनिया में, तरक्की तरक्की तरक्की। आज इनकी तरक्की कहाँ गई? खाक में मिल गई। उन 26 लोगों की मौत जो हुई है उसके जिम्मेवार कौन है? यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर, उनकी हुकूमत, जो ये ना देख सकी कि हादसे हो सकते हैं। इसीलिए वो पुल बनाया गया था। बड़ी मुश्किलों के साथ वो काम शुरू किया गया था। पहले तो फौज ने इसको अपोज किया था, फिर वो मान गए थे। अगर आज ये तो पुल तामीर होता तो ये जाने नहीं जाती। उन घरों पे कयामत नहीं आई होती आज। मैं लेफ्टिनेंट गवर्नर से अपील करता हूं, बाकी सब छोड़ दीजिए, इस पुल को तामीर करिए, यहाँ के ड्रेनेज को सिस्टम को ठीक कीजिए, क्योंकि इस बारिश का पहले भी हमने तमाशा देख रखा है। 14 में सैलाब आया, उस सैलाब को याद रखना चाहिए। पहले पहले हर वक्त जब संगम का पानी चढ़ता था तो लोगों को खबरदार किया जाता था। आज एक भी अफसर साहब ने कोई इश्तिहार नहीं, कोई रेडियो में नहीं, टेलीविजन पे नहीं, ये खबरदार रहिए पानी चढ़ रहा है, कोई खबर नहीं थी। उन अफसरों से पूछना चाहिए, पूछताछ करनी चाहिए। क्या वो सो गए थे? क्या भूल गए हैं? 2014 को भूल गए हैं? आज तक उस कयामत से लोग नहीं निकले। मैं इस परिवार से, जिनके ये बच्चे आज अल्लाह के पास प्यारे हो गए हैं, उनके लिए दुआ करता हूं कि वो सदमा बर्दाश्त कर सकें और अल्लाह उनको हिम्मत दे, और अल्लाह इन बच्चों के और जो गुजर गए हैं उनको जन्नत फिरदौस में जगह दे के दीदार मोहम्मद अता फरमाए। अल्लाह करे कि ऐसे वाक़ा फिर ना हो। आज देखिए, जब कुछ लोग रामबन में मर गए थे, उस वक्त तो वज़ीर आज़म, प्रेसिडेंट सबने बयान दिए थे, मगर आज इन बच्चों के लिए किसी का बयान नहीं आया है। ये है हमारा हाल। लोगों को इसको याद रखना चाहिए। शुक्रिया सर।